ट्रक की गेज ना -40 तक सी ਵੀਰੇ। -40 तो अगे जाके ब्लैंक ही हो गया कितना वाली इंजन लाइटां आ गई। इन्नी ठंड आ इंजन की भी बस हो गई बेचारे की। -40 मैं देखा लास्ट, उस तो बाद ब्लैंक साइन आने लग पिया। मेरे उत्थे सामने जिथे टाइम के थले 2-3 डॉट जे आते ना, उत्थे टैंपरेचर आता सीगा -40 तक गया, उस तो बाद ब्लैंक हो गया। एंड नाल ही दोनों लाइटां जग गई ट्रक के इंजन साइन दियां। इन्ना ठंडा पै गया इंजन। मैं हुण फुल RPM दे के छोटे गेयर दे विच तुरिया भी चल थोड़ा जिहा इंजन गर्म होऊगा, ठंडा ही पई जांदा। ਉਹ ਆ ਗਿਆ ਵੀਰੇ ਫਿਰ ਦੁਬਾਰਾ -40।